हेलो एंड वेलकम टू टेक्नो फॉर यू। सो बोटस्टोन ग्रेनेड जो एक 5 वॉट मोनो स्पीकर है, रिव्यू से पहले मैं चाहता था कि इसका जो खास फीचर है वाटर एंड शॉक प्रूफ IPX6 सर्टिफाइड फीचर वो मैं देखूं एंड एक्चुअली ये IPX6 सर्टिफाइड है कि नहीं। सो इसकी वजह से ही मैं रिव्यू से पहले ये वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। सो रूम के बाहर एंड अंडर वाटर इसका मैंने साउंड टेस्ट किया है, इसके खास फीचर को टेस्ट किया है। सो वही देख लेते हैं अभी। सो पानी में यूज करने के समय या यूज करने के बाद मुझे ये पता चला है सच में ये एक IPX6 सर्टिफाइड स्पीकर है जो IPX6 फीचर अच्छी तरीके से निभाता है। पानी में बहुत से टाइम मैंने इस स्पीकर को रखा है। ये स्पीकर बहुत टाइम तक पानी में था, फिर इसको निकाला, फिर से पानी में मैंने इसको डुबाया। सो जितने बार भी मैंने इसको पानी में यूज किया इसमें कोई डैमेजेस नहीं हुए हैं एंड अभी तक कोई भी प्रॉब्लम नहीं दिखा है इस स्पीकर में। सो ओवरऑल ये स्पीकर पूरा वाटरप्रूफ है। फिर भी ये IPX7 और 8 होता तो मैं कंप्लीट वाटरप्रूफ कह पाता, लेकिन ये IPX6 है। सो आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इसको बारिश में भिगोए ठीक है, लेकिन ज़्यादातर पानी में अगर आप इसको डुबोएंगे तो शायद बाद में कोई प्रॉब्लम आ सकते हैं। और जो एक इम्पॉर्टेंट बात है वो है कि आप जब इसको पानी में यूज़ करेंगे तो आप ये ना भूलें कि इसका जो पोर्ट्स का कवर है वो कवर ठीक से लगा हुआ है कि नहीं। अगर आप इसको ठीक से नहीं लगाएंगे तो पोर्ट्स में पानी भर जाएंगे एंड उसके बाद आपके स्पीकर डैमेज भी हो सकते हैं। सो आपको ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट में बताइए। अगर आपको कुछ पूछना है तो वो भी आप कमेंट कर सकते हैं एंड इसका रिव्यू मैं बहुत जल्द अपलोड करूंगा। सो मिलते हैं अगले वीडियो पे। टिल देन थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।